हेलो दोस्तों, बहुत लोगों की ये क्वेरी होती है कि कैसे अपने छोटे पपी को स्टार्टिंग से ही वेट गेन कराया जाए, खासकर छोटी ब्रीड लाइक सिट्जूस, वो भी बिना किसी केमिकल वाले सप्लीमेंट के। तो इसके लिए आप लोग यूज कर सकते हैं पोटैटो और स्वीट पोटैटो। इसको बॉईल करके हम इसे कर्ड के साथ मैश करके दे सकते हैं। पोटैटो क्या करेगा कि वेट गेन करने में काफी अच्छी हेल्प करेगा और साथ में कर्ड डाइजेशन को अच्छा मेंटेन करेगा। इस रेसिपी को आप 3 मंथ के बच्चों को दे सकते हैं और बड़ी एज के बच्चों को भी दे सकते हैं। बहुत हेल्दी और क्लीन डाइट है और बच्चों को टेस्ट वाइज पसंद भी आता है। ऐसे और भी वीडियोस के लिए हमारे पेज को फॉलो करें और वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर और अपनी क्वेरीज कमेंट करें।